दोस्तों, अगर आपकी गाड़ी का टायर पंक्चर हुआ है तो आपने पंक्चर रिपेयर के लिए जब गए होंगे तो आजकल एक स्ट्रिप टाइप चल रखा है जो कि बहुत ही कॉमन है। आपने वही करवाया होगा पंक्चर रिपेयर। ये 100% सेफ नहीं है टायर के लिए भी और प्लस एयर को ब्लॉक करने के लिए भी। कभी कभी ये पंक्चर लग ही नहीं पाता ढंग से, आपने लगवा लिया बट स्टिल काम नहीं करता है। तो इसीलिए एक नया पंक्चर रिपेयर किट आ चुका है जिसका नाम है मशरूम वाला। वो थोड़ा सा बेटर है, उसके टायर ओपन करना पड़ता है, आपने ओपन करवा के करवाना पड़ता है, तो 150 के नियर खर्चा आता है उसके अंदर। अब मेरी गाड़ी के टायर के अंदर क्या हुआ कि 2 पंक्चर जो है वो सेम जगह पे हो गए, मतलब बहुत ही नज़दीक हो गए। मैंने वहाँ पे स्ट्रिप टाइप वाला लगवाया बट वो उसके बाद में भी हवा जो है लीक हो रही थी। बहुत लोगों से पता किया, उन्होंने कहा टायर खराब हो गया आपका तो कोई मतलब नहीं, नया टायर खरीद लो। उसके बाद में एक बंदे से मिला जिन्होंने मुझे बताया कि एक पैच टाइप का रिपेयर किट और आती है, वो लगवा लो आप उसके अंदर। तो मैंने वो लगवा रखी जो आपको दिख रही होगी सामने वीडियो के अंदर। और इसके बाद में बहुत ही सही है, मतलब इधर कोई लीकेज नहीं है, प्रॉपर हो चुका है काम, बिल्कुल बढ़िया। बस थोड़ी सी प्राइसिंग महंगी है बट काम एकदम बढ़िया हो गया है।